एक भव्य पर्वत की चोटी पर दो मुर्गे, रेड और गोल्ड, एक दूसरे को घूरते हुए खड़े थे। उनके आसन्न द्वंद्व का पुरस्कार केवल जीत नहीं था, बल्कि पहाड़ के राजा की उपाधि थी। जैसे ही सूरज उगता है, चट्टानी परिदृश्य पर एक सुनहरा रंग बिखेरता है और युद्ध शुरू होता है। रेड और गोल्ड उग्र ऊर्जा के साथ भिड़ गए। पंख उड़ रहे थे और चोंच टकरा रही थी। उनकी चीखें घाटियों में गूंज रही थी, जो उनके दृढ़ संकल्प का प्रमाण था। वे अथक रूप से लड़े, कोई भी हार मानने को तैयार नहीं था। दूर से एक चील उत्सुकता से देख रही थी। उसकी तीखी आंखें हर हरकत पर नजर रख रही थी। एक भीषण लड़ाई के बाद गोल्ड ने आखिरकार जीत हासिल की, जबकि रेड पराजित और थका हुआ पड़ा था। गोल्ड ने जोर से चिल्लाते हुए खुद को पहाड़ का निर्विवाद राजा घोषित किया। अपने नए गौरव का आनंद लेते हुए वह इधर उधर घूमता हुआ गर्व से भर गया। लेकिन चील के पास कुछ और ही योजना थी। एक तेज खामोश उतरते हुए उसने झपट्टा मारा और गोल्ड को अपनी शक्तिशाली चोंच में जकड़ लिया। गोल्ड का विजय कोवा चौंका देने वाली चीख में बदल गया, क्योंकि उसे जमीन से उठाकर उसके पहाड़ी राज्य से दूर ले जाया गया। चील घने जंगल के ऊपर से उड़ी और आखिरकार गोल्ड को एक छोटे से समाशोधन में छोड़ दिया। गोल्ड ने बेतरतीब ढंग से चकित और भ्रमित होकर जमीन पर उतरा। उसने चारों ओर देखा। ऊंचे ऊंचे पेड़ और पत्तियों की सरसराहट उसके लिए अपरिचित थी। पहाड़, उसका घर और सिंहासन कहीं नजर नहीं आ रहा था। पहली बार गोल्ड ने खुद को छोटा और महत्वहीन महसूस किया। उसे एहसास हुआ कि उसका अभिमान कितना मूर्खतापूर्ण था। जंगल में वह राजा नहीं था, बल्कि कई प्राणियों में से एक था। धीरे धीरे उसने अपने नए परिवेश का पता लगाना शुरू कर दिया। वह खरगोशों, गिलहरियों और अन्य जंगली जानवरों से मिला, जिन्होंने उसका गर्मजोशी से स्वागत किया। जैसे जैसे दिन हफ्तों में बदलते गए, गोल्ड ने अपने नए जीवन को अपना लिया। उसे अब प्रभुत्व स्थापित करने या अपनी श्रेष्ठता का दावा करने की जरूरत महसूस नहीं हुई। इसके बजाय उसे जंगल के साधारण सुखों में खुशी मिली, जैसे नए दोस्तों के साथ कहानियां साझा करना और भोजन के लिए जमीन पर चोंच मारना। गोल्ड ने एक मूल्यवान सबक सीखा। सच्ची खुशी और संतुष्टि गर्व और उपाधियों से नहीं, बल्कि समुदाय और विनम्रता से आती है। वह अपने पहाड़ को कभी नहीं भूला, लेकिन अब उसे सिंहासन की लालसा नहीं थी। जंगल उसका नया घर बन गया था और वह खुशी खुशी वहाँ रहने लगा।